हमारी दुनिया से विलुप्त हो चुके कुछ ऐसे जानवर जिनकी आवाज आज आप पहली बार सुनोगे। सबसे पहले लाखों साल पहले विलुप्त हो चुका एक ऐसा सांप जिसकी लंबाई करीबन 50 से 60 फीट तक हुआ करती थी, जिसका काम था मासूम मगरमच्छों का शिकार करना और विशालकाय जंगलों में साये की तरह घूमना, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये आज भी अमेज़न जंगल के किसी न किसी हिस्से में मौजूद है। दरअसल मैं बात कर रहा हूँ टाइटेनोबोआ की, जो आज तक का सबसे बड़ा और खतरनाक सांप था और उससे कई गुना ज्यादा खतरनाक थी इसकी आवाज। नेक्स्ट है एक ऐसा शिकारी जानवर जो पानी में हर समय मौत की तरह घूमता रहता था, जिससे लाखों साल पहले समुद्र का हर एक जीव डरता था, जो बड़ी से बड़ी शार्क, किनारे पर घूमने वाले डायनासोर और हवा में उड़ने वाले पक्षियों का मिनटों में शिकार कर लिया करता था, जिसका नाम था मोसोसोरस। एक ऐसा रेप्टाइल जो साक्षात मौत था और कई जीवों की सांसें तो इसकी आवाज से ही रुक जाती थी। फाइनली लास्ट है अर्जेंटिनोसोरस। वैसे तो ये डायनासोर सबसे शांत और प्यारे